जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पल्मोनॉल कफ सिरप के बारे में, जो कि एक मशहूर कफ सिरप है। ये खुश खांसी और बलगमी खांसी के लिए इस्तेमाल होता है। इसमें ऐसे अज्जा शामिल होते हैं जो बलगम को खारिज करने में मदद देते हैं, सांस की नालियों को खोलते हैं, खुश खांसी को कंट्रोल करते हैं। इसकी जो अमूमन खुराक है वो बालिग अफराद 2 से 3 मरतबा दिन में 1 चम्मच इस्तेमाल भी कर सकते हैं, 2 भी चम्मच इस्तेमाल कर सकते हैं। मज़ीद डॉक्टर से आप मशवरा ज़रूर करें। बच्चे जो हैं वो डॉक्टर से ज़रूर मशवरा करके इसको इस्तेमाल करें। आपको मेरी वीडियो पसंद आए, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।